हेलो गाइस, क्या हो अगर किसी के कॉल आने पर आपके मोबाइल का स्क्रीन कुछ इस तरह से दिखे तो सच में देखने में कितना अट्रैक्टिव लगेगा। गाइस, ये फीचर किसी किसी एंड्रॉयड फ़ोन पे सेटिंग पर अवेलेबल रहता है। अदरवाइज आप कॉल बैकग्राउंड नाम के किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल करके इसका भरपूर लाभ उठा सकते हैं, जैसा कि मैं करता हूँ।